Good morning students. Today once again we will start with our topic moving charges and magnetism. Last lecture we have solved some problems about the path of the particle, when the circular coil is there, how the magnetic field can be found for the circular coil and everything about that. So today we will go for next article. Actually we are not going to derive it, some small derivation I will give you, but mostly it is used for the problem solving. So that article is called as the force acting on the current carrying conductor placed in the uniform magnetic field. So what is the name of the article? Name of the article is force acting on a conductor carrying current, listen properly, placed in uniform magnetic field B. So suppose I have kept one conductor in the uniform magnetic field B. So we'll take a conductor. Ekdam simple hai beta. There is no problem. Suppose this is my conductor. Suppose there is a current I passing through the conductor. What is this? This is the current I passing through the conductor. Suppose there is a magnetic field as shown in the figure like this going in. Uniform magnetic field is there. तो ये मेरा हो गया मैग्नेटिक फील्ड बी कर देता हूं इसको. बी कैसा है? गोइंग इन. आई कैसा है? फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. नाउ एज यू आर नोइंग व्हेनेवर द करंट इज पासिंग थ्रू द कंडक्टर द इलेक्ट्रॉन्स गेट ड्रिफ्टेड. Electron gets drifted in the opposite direction of the current. So Vd, what I can write? Vd is the drift velocity of electrons. Direction kaisa hoga beta? In opposite direction of current I. So once again feel the situation that the conductor is placed in the uniform magnetic field. Let I be the current passing through the conductor. Of course electron will be moving opposite to the direction of the conductor with suppose velocity Vd, which is your drift velocity of the electron. Yahan pe beta you may take L as length of the conductor. Length of the conductor maine kitna liya? L liya. Suppose isko maine liya area of cross section. Isko main likhta hu L length of conductor. And A को क्या लिखता हूं? Area of cross section. तो क्या बन जाएगा? Volume कितना बनेगा? Volume will be AL. तो suppose total n number of electrons are moving
n number of electrons are moving from here to here along the length L. तो लेंथ कितना बनेगा L, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है A है, ओके तो मेरा चार्ज कितना बनेगा, चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन कितना आएगा मेरा, बन जाएगा E. अगर चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन E बनता है सो टोटल चार्ज कितना बनेगा, सॉरी सो मेरा टोटल चार्ज कितना बनेगा, टोटल चार्ज बनेगा मेरा टोटल चार्ज विल बी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इनटू चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन इनटू एरिया इनटू लेंथ बिकॉज एन इज द टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन. सो ये क्या हो गया, टोटल चार्ज इन गिवन वॉल्यूम मिल गया मुझे. सो लेट मी रिपीट व्हाट आई टोल्ड, आई वांट टू कैलकुलेट फोर्स एक्टिंग ऑन अ कंडक्टर कैरिंग करंट आई प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी. इसके लिए मैंने क्या किया, कंडक्टर लिया, लेंथ एल लिया, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए लिया, इसलिए उसका वॉल्यूम बन गया ए इंटू एल. देयर इज अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी गिवन गोइंग इन द प्लेन, इसमें मैग्नेटिक फील्ड है. तो अभी इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करने वाला है, इलेक्ट्रॉन इज स्टार्टिंग टू मूव फ्रॉम राइट टू लेफ्ट दैट इज इन द अपोजिट डिरेक्शन ऑफ द करंट. तो अभी यहां पे कैसा है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है, ये मेरा बी बन गया, और वी कैसे है, ऐसे है. तो क्या मैं इसको ऐसे दिखा सकता हूं, कैसे, यहां पे आपको करके दिखाता हूं, नहीं तो यहां पे दिखाता हूं, यहां पे ही दिखाता हूं. ऐसे अंदर मेरा मैग्नेटिक फील्ड है और यहां पे मेरा वी है. ओके अभी क्या हो जाएगा, वी क्रॉस बी, वी से बी तक उसके ऊपर फोर्स लगेगा ना, और ये कौन सा फोर्स लगेगा, ये लगेगा एफ मैग्नेटिक वी क्रॉस बी. तो वो फोर्स निकालने के लिए, वो फोर्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देयरफॉर फोर्स एक्टिंग ऑन कंडक्टर एफ एम बोलते हैं इसको, ये कितना बन जाएगा Q इंटू वी क्रॉस बी. ये कितना बन जाएगा बेटा, Q तो अपना कितना है टोटल चार्ज, एन ई ए एल वी डी क्रॉस बी. तो एफ एम क्या बन जाएगा बेटा, इसको अगर आपने देखा If you keenly observe, keenly notice that, इसमें से ये जो आपका N, E, A and V, D है, क्या मैं इसको I से लिख देता हूँ, N, E, A, V, D, ये तो हमने पढ़ा है in the last article, you have studied that I is equal to N, E, A, V, D. अगर I is equal to NEAVD है तो इसके चलते इसको और क्या करेंगे, I का डायरेक्शन तो एक फिक्स रहेगा, तो ये जो मेरा L है I will take suppose, I will suppose that consider that Are you able to see on the board? Are you able to see? Please check. Consider that. Is it coming? Okay. Consider that L is in the same direction as I. L is
इन द सेम डिरेक्शन एज आई। तो बेटा तो मेरा एल वेक्टर बन जाएगा, और उस वेक्टर को डिरेक्शन कैसे दे सकता हूं मैं, एल को आई की डिरेक्शन दे सकता हूं। तो मैं कैसे लिख सकता हूं, वेक्टर एल इन डिरेक्शन ऑफ आई, ये मेरा बन गया इंपॉर्टेंट। ये इंपॉर्टेंट यहां पे है, आपको लिख के लेना होगा, दिस इज वन इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो यहां पे अगर एल आई की डिरेक्शन में है तो इसको मैं एक्सचेंज कर सकता हूं, जो कुछ दिया है अभी उसको मैं क्या एक्सचेंज कर सकता हूं, कर सकता हूं। तो मैं क्या लिख सकता हूं, क्यू की जगह मैंने ये लिखा और एन ई ए एन वी डी की जगह मैंने लिखा आई, और ये जो एल है इसको मैंने वेक्टर बना के अंदर डाल दिया। तो मैं क्या लिख सकता हूं, आई इंटू एल क्रॉस बी। तो ये बन गया फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर व्हेन इट इज केप्ड इन द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। व्हाट इज दिस, दिस इज द मैग्नेटिक फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर व्हेन इट इज प्लेस्ड इन द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। सो व्हाट यू डू, टेक अ स्क्रीनशॉट एंड नोट डाउन इट, ओके, डू इट फास्ट, ओके बेटा, ठीक। सो वी गॉट वन फॉर्मूला फॉर द फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर व्हेन प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। सो नाउ वी हैव गॉट द फॉर्मूला फॉर फोर्स। What is the formula for force? Is equal to I into L cross B. तो सपोज अभी मैंने कंडक्टर लिया है और मैं जनरल फॉर्मूला लिखता हूं, जनरल फॉर्मूला मैंने क्या लिखा, F is equal to I into L cross B, अपना यह बनेगा वेक्टर। तो सपोज मेरा कंडक्टर ऐसे है, करंट I चल रहा है और इसका लेंथ L है, और ये बन गया मेरा मैग्नेटिक फील्ड। इसीलिए जो मैंने पहली फिगर में आपको VD क्रॉस B का दिखाया था, VD कैसा था, VD था ऐसा बेटा, B कैसे था, अंदर था, ये अंदर का है, यहाँ पे VD है, यहाँ पे B है, तो इधर मेरा फोर्स ऐसे आ रहा था। लेकिन अभी तो मैंने देखा है, व्हाट इज दैट, हियर इटसेल्फ इट इज टेलिंग दैट L इज इन दिस डायरेक्शन, L यहाँ पे है और B अपना अंदर है, तो L क्रॉस B कैसे दिखेगा बेटा, L से B जाऊंगा तो मेरा फोर्स जाएगा ऊपर। फिर से बता देता हूं, कंडक्टर है मेरा ये, सपोज ये मैंने मैग्नेटिक फील्ड में रखा है, कंडक्टर में से करंट कैसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है I, इसका लेंथ कितना है L, तो L को भी ऐसे पकड़ेंगे ना हम करंट की डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है। सो सपोज ये अपना बन गया मैग्नेटिक फील्ड, ओके, देख लिया बेटा, ये बन गया अपना मैग्नेटिक फील्ड। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये मैंने मेरा बन गया L, लेफ्ट से राइट जा रहा है, लेफ्ट से राइट जा रहा है, अब ये B अंदर है, ये जा रहा है, इसको B बोलेंगे, तो ये बन गया B, ये बन गया L। अभी L क्रॉस B अगर मैंने लिया, L क्रॉस B इसको ऐसे क्रॉस किया, क्या बन जाएगा बेटा, मेरा L क्रॉस B मतलब मेरा फोर्स कहाँ बन जाएगा, ऊपर बन जाएगा। तो मैंने पहले VD जो लिया था, VD ऐसे था, तो VD क्रॉस B अगर मैंने लिखा तो नीचे आता है, लेकिन अपन का फोर्स कितना लास्ट में आ रहा है, L क्रॉस B, तो VD का डायरेक्शन लेने का नहीं है। तो मैंने वो इसके पहले वो दिखाया था, वो जस्ट VD क्रॉस B का क्या आएगा अगर आपने वो लिखा, वो बताया था, लेकिन असल में अपना फोर्स कैसे आएगा, वो नीचे नहीं जाएगा, तो कैसे जाएगा, ऊपर जाएगा। वो कैसे, किधर से आएगा, यहाँ से आएगा, L क्रॉस B से आएगा। अगर L क्रॉस B है तो आपका फोर्स बन जाएगा ये L, ये B, तो L क्रॉस B तो ऊपर जाएगा, यहाँ पे वही दिखा है, ये प्लीज नोट डाउन कर। तो
अभी इसका क्या करेंगे, अभी इसको देखेंगे मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स कितना बनेगा बेटा, मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स बन जाएगा बी आई एल साइन थीटा। मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स कितना बन जाएगा बी आई एल साइन थीटा, वी आई एम पी, पी एस के लिए आपको एकदम वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका जो पी एस बनने वाला है नहीं तो प्रॉब्लम्स आपको जो आने वाले हैं एक फॉर्मूला के ऊपर आने वाले। तो अभी इसके लिए आपको केस बनाना पड़ेगा, तो मैं क्या करता हूँ इसी डायग्राम को यहाँ बनाता हूँ। यहाँ पे कैसे बनाता हूँ, यहाँ पे बी दिखाया मैंने, ये बन गया मेरा बी गोइंग इन, ये बन गया मेरा सपोज एल, तो मेरा एफ कैसे बनेगा ऊपर बनेगा, तो ये बन गया इसका सब कुछ, एवरीथिंग अबाउट दिस फोर्स। तो यहाँ पे पहले केस वन बनाता हूँ, क्या बनाता हूँ केस वन बनाता हूँ, थीटा इज इक्वल टू जीरो, दैट इज एल इज पैरेलल टू बी। अगर आपका कंडक्टर आपके मैग्नेटिक फील्ड को पैरेलल है, इफ द कंडक्टर लेंथ ऑफ द कंडक्टर इज पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड, मतलब समझो अभी मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है यहाँ से यहाँ जा रहा है और कंडक्टर में करंट भी ऐसे ही जा रहा है, तो अभी एल भी इसी डायरेक्शन में है, बी भी है इसी डायरेक्शन में, तो एल क्रॉस बी कितना आएगा आपका जीरो आएगा। वैसे ही अगर मेरा थीटा पाए है, पाए मतलब 180, मतलब एल विल बी एंटी पैरेलल टू बी। अभी अगर मैंने थीटा इज इक्वल टू पाई लिखा, इफ आई विल राइट थीटा इज इक्वल टू पाई, तो क्या बन जाएगा मेरा करंट अभी एंटी पैरेलल बन जाएगा, करंट मतलब लेंथ। तो अभी कंडक्टर अगर पैरेलल है, लेंथ ऑफ द कंडक्टर अगर पैरेलल और एंटी पैरेलल, मतलब कंडक्टर अगर मैंने मैग्नेटिक फील्ड की डिरेक्शन में रख दिया, इफ आई विल प्लेस द कंडक्टर इन द डिरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, तो बेटा क्या बन जाएगा, तो आपका एंगल बिटवीन द कंडक्टर आइदर हम जीरो ले लेंगे, यहाँ से यहाँ पकड़ा तो उल्टा पकड़ा तो 180, दैट इज पाई ले लेंगे। सो इफ यू आर टेकिंग द एंगल टू बी जीरो और पाई, दैट इज इफ द लेंथ ऑफ द कंडक्टर इज आइदर पैरेलल और एंटी पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड, देन बेटा व्हाट विल हैपन, देन एल क्रॉस बी एज द एंगल बिटवीन देम इज जीरो और 180, दैट इज पाई, साइन जीरो और साइन पाई विल बिकम जीरो। तो what will happen to the force, force will also be zero, so in this case no force will act on the conductor, in this kya hoga, ye case mein kya hoga, no force will act on the conductor, force zero ban jayega। ये कैसे बन गया, मैंने लिखा था आपको ये I बन गया, I की डायरेक्शन मैंने A लिया, B कैसा है अंदर है, B is going in, my L is here, L cross B मैंने लिया तो मेरा F ऊपर आ गया, L cross B यहाँ पे साइन का वैल्यू, साइन का मतलब है थीटा कितना होता है वैसे, तो यहाँ पे दिखाने के लिए कैसे दिखा सकते हैं, मेरा लेंथ है वो मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है मेरा और मेरा कंडक्टर भी ऐसा है और करंट ऐसे जा रहा है और ये लेंथ है, आइदर लाइक दिस और मेरा कंडक्टर ऐसे है, अभी करंट ऐसे जा रहा है, आई एल बोलता हूँ इसको, लेकिन बी मेरा ऐसे ही है, इसको बोलेंगे पैरेलल, इसको बोलेंगे एंटी पैरेलल, इसको बोलेंगे पैरेलल, इसको बोलेंगे एंटी पैरेलल, हो गया ओके। ये बन गया अपना केस वन, ये बन गया अपना केस वन। केस टू के लिए, केस टू के लिए क्या करेंगे, थीटा इज इक्वल टू पाई बाई टू और 90 डिग्री, मतलब क्या है इसका, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट, थीटा इज 90 डिग्री और पाई बाई टू, इट मींस दैट एल इज परपेंडिकुलर टू बी, सो इफ कंडक्टर इज प्लेस्ड perpendicular to magnetic field, तो ये जो अपना केस है,
एक्चुअली ये आपके आपके रेगुलर केस टू ही इधर दिखाया मैंने, ये मेरा कंडक्टर है, मैंने ऐसे लिखा, ऐसे डाला उसको, अब इससे करंट जा रहा है ऐसा, किधर भी जाने दो ऐसा कुछ नहीं, ऐसा जा रहा है करंट, तो मेरा एल भी कैसे बन जाएगा, इधर बन जाएगा, और मेरा मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है, तो इसमें क्या बन गया, ये बन गया मेरा एल, ये बन गया मेरा बी, यहाँ पे कितना एंगल है उनके बीच में 90 डिग्री का एंगल बन गया, इसलिए मेरा फोर्स कैसा है, इधर आया, इसको बोलूँगा फोर्स, इसको बोलूँगा एल, इसको बोलूँगा बी, तीनों भी वेक्टर है, ऑल द थ्री आर वेक्टर। यहाँ पे आपका थीटा पाई बाई टू है, इफ योर थीटा इज पाई बाई टू इट मीन्स दैट साइन पाई बाई टू विल बी योर साइन 90 विल बी 1, साइन 90 कितना आएगा 1 आएगा, अपना फॉर्मूला क्या है एफ इज इक्वल टू बी आई एल साइन थीटा, तो इसमें से साइन थीटा साइन 90 1 बन गया, तो क्या बच गया आपके पास, आपके पास तो बच गया बी आई एल, तो फोर्स कितना बन गया बी आई एल, और इसको बोलते हैं मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फोर्स, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फोर्स विच कैन बी एक्टेड ऑन द कंडक्टर, और मैक्सिमम मिलने के लिए आपको कंडक्टर कैसे प्लेस करना होगा, परपेंडिकुलर टू द मैग्नेटिक फील्ड। तो बच्चों आपने हमने क्या सीखा है अभी, अगर मैंने कंडक्टर ऐसे रखा कि वो पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड है और एंटी पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड है, तो उसी डिरेक्शन में अगर लेंथ ऑफ द कंडक्टर जा रहा है, मतलब देयर विल नॉट बी एनी फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर, उसके ऊपर कुछ फोर्स नहीं लगेगा। ऑन द अदर हैंड अगर कंडक्टर को मैंने ऐसे परपेंडिकुलर प्लेस कर दिया, मतलब ऐसा मैग्नेटिक फील्ड यहाँ जा रहा है और मेरा कंडक्टर ऐसे, अभी वो परपेंडिकुलर है, चाहे करंट ऐसे जाए चाहे करंट ऐसे जाए कुछ प्रॉब्लम नहीं है, तो डिपेंडिंग ऑन दैट इफ एल एंड बी आर परपेंडिकुलर, मैंने क्या बताया आपको फोर्स उसके ऊपर जो मिलने वाला है, दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फोर्स, दिस इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फोर्स, आर गेटिंग माय पॉइंट, ओके। तो अभी हमने एक दो केस सीखा, एक्चुअली तीन केस होता है इसमें, और एक जनरल केस क्या करेंगे, जनरल केस तो मेरा बन गया, अगर कैसे भी रख दिया है तो उसका एंगल ढूंढने का, और उसके मुताबिक आप कर सकते हो। तो अगर थीटा 45 है तो साइन 45 वन बाई रूट टू, ये आएगा बी आई एल अपॉन रूट टू, तो ये भी लिख सकते हैं केस थ्री, मैंने क्या किया कंडक्टर ऐसे प्लेस किया, ओके okay. और सपोज मैं क्या करता हूँ, आपका मैग्नेटिक फील्ड ऐसे दिखाता, मतलब आपको समझने के लिए ऐसे भी दिखा सकते हैं, ऐसे दिखाए तो कैसे होगा, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, आप अब देखो मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है और कंडक्टर मैंने ऐसे प्लेस किया, तो ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये कंडक्टर का है, इसके बीच में कितना कितना हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये क्या हो जाएगा, ये जो सब है, ये देखो ये मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पे कहीं पे भी कैसे भी करंट रखो वो क्या हो रहा है, लेंथ कैसे आ रहा है बेटा, परपेंडिकुलर आ रहा है ना, आ रहा है कि नहीं आ रहा, आर गेटिंग माय पॉइंट, अगर मैंने मेरा मैग्नेटिक फील्ड ऐसे रखा है, देखो अभी अंदर जा रहा है, तो इस केस में अगर मैंने मेरा कंडक्टर कैसे भी घुमाया ना बेटा, देखो ये दिख रहा है आपको, ये मेरा कंडक्टर है, अभी करंट कहाँ जा रहा है, अभी आपको दिख रहा है ये मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, इसलिए नहीं दिख रहा है आपको, ऐसे दिखाता हूँ, ये देखो और यहाँ पे मेरा करंट है, उसको उसके लिए कुछ प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी केस ले लो, ऐसा ले लो फिर भी वो परपेंडिकुलर रहेगा ना, ऐसा ले लो फिर भी वो परपेंडिकुलर रहेगा, देखो परपेंडिकुलर है, ऐसा ले लो, सॉरी फिर भी वो परपेंडिकुलर है, लेकिन अभी मैं क्या करता हूँ, अभी ऐसा दिखाता हूँ, अभी आपका मैग्नेटिक फील्ड है और अभी मैं कंडक्टर ऐसे रखा, अभी बेटा क्या बन गया, अभी ये मैग्नेटिक फील्ड और कंडक्टर के बीच में ना तो जीरो एंगल है ना तो 90 डिग्री का एंगल है, अगर जीरो भी नहीं है 90 डिग्री भी नहीं है तो क्या है, तो यहाँ पे दिखाता हूँ, तो अभी ये एंगल बन जाएगा अपना थीटा, ये बन गया थीटा, तो ये जो केस है आपका आई बी आई एल साइन थीटा, ये बन गया,
ये अगर 45 बन गया तो साइन 45 कितना बन जाएगा, 1/√2। तो मेरा फोर्स कितना बन जाएगा, बी आई एल अपॉन। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर व्हेन प्लेस्ड इन द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। तो बेटा इसको जट से पूरा उतार दो, इसके बाद में हम आगे वाला ले लेंगे। सो डू इट फास्ट, लेट मी गिव सम टाइम। हो गया, चलो। अभी हम सीखेंगे, वी विल स्टार्ट विद नाउ द टॉर्क एक्टिंग ऑन द कंडक्टर। अभी हमने फोर्स सीखा बेटा, फोर्स सीखा था, अभी अपन को सीखना है फोर्स है लेकिन अभी टॉर्क कैसे एक्ट हो जाएगा। टॉर्क कब बना दे, वेट फॉर अ व्हाइल, वेट फॉर अ व्हाइल। आपको सुनाई देना आना चाहिए ना, इसलिए माइक का यूज करते, कभी कभी वो प्रॉब्लम आ जाती है। ठीक है, ओके। अभी हम निकालेंगे टॉर्क। सो टॉर्क एक्टिंग ऑन कंडक्टर रोटेटिंग इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ये क्या करने का है? जैसे आपने डायपोल का किया था, मैंने तो आपको डायपोल का सिखाया था, वैसे ही इसका सीख लें। तो बाकी तो मैं आपको कुछ देने वाला नहीं हूँ। I will not be giving you everything, that derivation and all, it is not necessary. अपन को derivation वगैरह कुछ करने का ही नहीं है। अपन को क्या करने का, अपन को खाली formula लिखने का। Okay, torque में दो type के torque होते हैं, कौन कौन से होते हैं? Torque में होता है, पहले तो होता है deflecting torque, इसको क्या बोलते हैं डिफ्लेक्टिंग टॉर्क। का मतलब है वैल्यू ऑफ टॉर्क रिस्पॉन्सिबल टू डिफ्लेक्ट द कंडक्टर थ्रू सर्टन एंगल। तो जो आपका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है वो कौन सा होता है, इट इज द वन विच इज रिस्पॉन्सिबल टू डिफ्लेक्ट द कंडक्टर इन द सर्टन डिरेक्शन। मतलब आपका ये मैग्नेटिक फील्ड है अंदर दिया है, सपोज अंदर की डिरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है और ये मेरा कंडक्टर है, बराबर है। तो क्या हो गया, ये कंडक्टर का एंगल जो है लेंथ का, ये मैग्नेटिक फील्ड को क्या है, परपेंडिकुलर है। तो मैंने देखा है, क्या देखा है, ये एल है, एल क्रॉस बी, इसके ऊपर क्या हो जाएगा, फोर्स आएगा ना, आ गया, वो हो गया फोर्स एक्टिंग, वो बन गया फोर्स एक्टिंग। अब ये नहीं है, अभी अपन को ऐसे करना है, वी हैव टू सी, वी हैव टू फाइंड, अगर ये आपका कंडक्टर है दिख रहा है सबको बेटा, आर यू एबल टू सी, ओके
तो यहाँ में कंडक्टर में से आपका करंट जा रहा है ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड है ऐसे सब। अभी क्या होता है, मैंने आपको सिखाया है, अगर मैं एक लूप ले लूं, अगर मैं लूप ले लूं और करंट ऐसे जा रहा है, बराबर आय कैसे है आपका क्लॉकवाइज, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे आएगा, मैग्नेटिक फील्ड अंदर आएगा। यही आपको ऐसे दिखा सकते हैं, ऐसे अगर ऐसे जा रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे दिखेगा, ऐसे ये नॉर्थ होगा ये साउथ होगा, और उसका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कैसे निकलेगा, एम विल बी एन आई ए, समझ गए। ये किसके लिए बन गया बेटा, ये बन गया लूप के लिए, किसके लिए बन गया लूप के लिए। तो यहां पे भी If I want to take the magnetic field, magnetic moment created by the loop, तो मेरे को conductor लेने का जरूरत ही नहीं। तो मेरे को क्या करना है, मेरे को देखना है a coil rotating, तो मतलब ये मेरा conductor होगा, वो कैसे होगा, सर्क्यूलर एनी टाइप ऑफ कॉइल, कॉइल मतलब इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं क्या, इंस्टेड ऑफ राइटिंग कंडक्टर क्या मैं इसको कंडक्टिंग कॉइल बोल सकता हूं, तो मेरे को समझ में आएगा। तो अगर फोर्स है तो वो जो आपने लिखा था स्ट्रेट कंडक्टर के लिए, यू कैन यूज इट फॉर द स्ट्रेट कंडक्टर। अगर आपका कॉइल है, इफ इट इज द कॉइल, देन फॉर दैट यू कैन राइट कंडक्टिंग कॉइल, कंडक्टिंग कॉइल, और इसी को हम लूप भी बोल सकते हैं। तो अभी कंडक्टिंग कॉइल बन गया, लूप बन गया, तो इसको नंबर ऑफ टर्न निकलेगा एन, करंट कितना जाएगा आई जाएगा, कॉइल का एरिया कितना होगा ए होगा, वो सब पता चलेगा। तो यही बात ये आपने समझ लिया, ये मैंने परसों पढ़ाया आपको, है ना। So, ये बात, if the same thing, I will go to apply for this, तो suppose, ये मेरा magnetic field है, this is the magnetic field, तो suppose, मैंने coil पकड़ लिया, okay, लेकिन ऐसा नहीं पकड़ता, तो कैसे पकड़ूंगा, वो भी दिखाता हूँ। कॉइल ऐसे पकड़ता हूं कि उसका ठीक है, दिखाता हूं आपको, दो मिनट। उसका प्लेन जो है एरिया का, वो कैसा हो जाए, कुछ एंगल बनाए बी से, ये बन गया एरिया, समझ गए। तो मेरा कॉइल कैसे है, मेरा कॉइल बन गया ऐसे, तो ये मेरा कॉइल बन गया, कैसे बन गया बेटा ऐसे, इसमें से करंट कैसे जा रहा है, देखो करंट जा रहा है, करंट जा रहा है ऐसे, ओके नहीं तो उल्टा कर दे, इसको ऐसे दिखाते, एक मिनट आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाता, वेट वेट आपको दिक्कत नहीं आ रही, वेट आई विल डू फॉर, और दो कलर में यूज करते हैं इसको। पहले मैं कॉइल निकल के लेता हूँ, ये बन गया मेरा कॉइल, हाँ समझो ये हो गया मेरा कॉइल,
मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ पे लेता हूँ, मतलब कॉइल में करंट कैसे जाना चाहिए, ऐसे यहाँ से ऐसा, तो यहाँ पे ऐसे जाएगा, यहाँ पे ऐसे जाएगा, ये बन गया करंट। अगर करंट ऐसे बन गया तो मैग्नेटिक मोमेंट कैसे दिखेगा, ऐसे दिखेगा, तो यहाँ पे नॉर्थ बन जाएगा, यहाँ पे साउथ बन जाएगा। और मेरा मैग्नेटिक फील्ड जो है, वॉट एवर इज माई मैग्नेटिक फील्ड, वो कैसे लेता हूँ, अभी मैं मैग्नेटिक फील्ड को ऐसे लेता हूँ, तो बेटा ऑटोमेटिकली मैग्नेटिक मोमेंट ने मैग्नेटिक फील्ड से कितना एंगल किया, थीटा एंगल किया। मैग्नेटिक मोमेंट ने मैग्नेटिक फील्ड से कितना एंगल किया, थीटा एंगल किया। तो यही एंगल अपन को देखना है, थीटा एज द एंगल मेड बाय द मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। तो मैं क्या मैं लिख सकता हूँ, इधर इधर क्या लिख सकता, अरे बाप रे इधर स्याही ज़्यादा हो गया, नहीं थी वेट फॉर ये एक शाही मतलब कर वेट फॉर अ वाइल दैट इंक वाज फॉलन नाउ। ओके बेटा, तो व्हाट विल हैपन इज दैट माय एम विल बी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, इसको क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट एसोसिएटेड विद द कॉइल। एन क्या बन जाएगा, ये अगर कॉइल का मैंने एन नंबर ऑफ टर्न लिया ऐसा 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 कर, उसको बोलेंगे एन, एन इज द नंबर ऑफ टर्न्स, नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ द कॉइल। बी क्या बनाएंगे, हाँ इसमें m आपका वेक्टर क्वांटिटी है, b इज ऑल्सो वेक्टर क्वांटिटी, b इज द मैग्नेटिक फील्ड, b विल बी योर मैग्नेटिक फील्ड। तो पहले हम निकालते हैं, वी विल गो टू कैलकुलेट द फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर। फोर्स इज गिवन बाय f इज इक्वल टू स्ट्रेट कंडक्टर के लिए बी आई एल साइन थीटा आई इन टू एल क्रॉस बी। एंड नाउ आई वॉन्ट टू कैलकुलेट टॉर्क, सो मैंने क्या करूंगा, आई विल टेक डेफिनेशन ऑफ टॉर्क। डेफिनेशन ऑफ टॉर्क आपका कैसे बनता है, टाउ इज इक्वल टू आर क्रॉस एफ। तो जब हमने बोला था डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, तो मैंने क्या बोला था आपको, वैल्यू ऑफ टाउ रिस्पॉन्सिबल टू डिफ्लेक्ट द कंडक्टर थ्रू सर्टन एंगल। तो अभी ये थीटा जो है ये वेरिएबल हो जाएगा, तो मैं थीटा कैसे लिखूंगा, थीटा विल बी एंगल बिटवीन वेक्टर एम एंड वेक्टर बी। अभी अपन के पास ये नहीं है, वो दैट कॉइल इज नॉट देयर विथ मी, सो आई विल शो यू कैसे वो एंगल चेंज होते हैं। मेरा ये भी नहीं है, रिंग भी नहीं है। So suppose I will make this to be your coil. Ek minute. I have. Yes. Thank you. Okay. तो एक coil मिल गया। ये coil है। तो मैं अपना magnetic field है। Magnetic field कैसे जा रहा है? It is going here. अभी coil को मैंने ऐसे पकड़ा है। कैसे पकड़ा है? ऐसे भी नहीं पकड़ा है। समझा? ऐसे भी नहीं पकड़ा, ऐसे पकड़ा तो क्या होगा, ऐसे पकड़ा तो अगर करंट ऐसे जाएगा, इफ इट इज गोइंग लाइक दिस, तो मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक मोमेंट एम अंदर गया, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे दोनों के बीच में 90 डिग्री बन गया, मेरे को कुछ तो एंगल चाहिए, तो ऐसे कौन सा भी केस लेने के लिए ऐसा पकड़ा उसे। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो भी क्या बन गया, इसका कुछ तो एम होगा, तो ये जो एम है कैसे भी आपको मूव करना है इसको, यू हैव टू मूव इट। इफ यू हैव टू मूव इट लाइक दैट, you can move it like that also, but in order to move it in that sense you have to see in which sense the current must be rotating. So ye aisa hai, abhi to aisa hai, ye maine aapko jo figure bana ke diya hai, to ye ban gaya iska area, ye kya ban gaya, ye ban gaya iska area, ye m ban gaya. Agar main aise current isme daudata hu, if I am making the current to flow in this direction, which is this direction, it is my which is this direction, anti-clockwise direction, and magnetic moment will be this.
मैग्नेटिक फील्ड तो अभी ऐसे है, यहाँ से स्ट्रेट जा रहा है, सो एंगल विल बी थीटा। तो यहाँ पे इसको रोटेट करने के लिए अभी मैंने आपको ऐसे करके दिखाता हूँ, कैसे दिखाऊँ अभी यहाँ पे। अब इस कॉइल को मैंने डिफ्लेक्ट किया, डिफ्लेक्ट हो सकता है, अगर ये डिफ्लेक्ट हो रहा है मतलब इसका क्या हो रहा है, द एंगल ऑफ मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट विद द मैग्नेटिक फील्ड, एंगल मेड बाय मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट विद द मैग्नेटिक फील्ड इज चेंजिंग। अगर वो चेंज हो रहा है तो कॉइल विल स्टार्ट रोटेटिंग। तो इस रोटेट करने के लिए वी आर नॉट गोइंग इन डीप ऑफ द डेरिवेशन फॉर दैट, वी डोंट वॉन्ट दैट डायरेक्टली आपको, लेकिन हाँ एक मैंने बताया था आपको डिफ्लेक्टिंग, अगर मैंने इसको रोटेट कर दिया तो इसके ऊपर फोर्स अप्लाई होगा, तो फिर से वो विल इट कंटिन्यू टू मूव, विल इट कंटिन्यू टू मूव, नो नॉट एट ऑल, ये कंटिन्यू नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, क्योंकि उसके ऊपर रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा, रिस्टोरिंग टॉर्क लगेगा, तो ये डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है, और एक आता है उसके ऊपर वो आता है रिस्टोरिंग टॉर्क। तो टॉर्क एक्टिंग पता करने के लिए आई विल यूज द सेम फॉर्मूला, टॉर्क इज इक्वल टू आर क्रॉस एफ, लेकिन इसको मैं हम लिखते हैं एम क्रॉस बी। तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे वो आएगा, वो बताएंगे यहाँ पे डेरिवेशन करके, डेरिवेशन में तो छोटा छोटा फॉर्मूला है उसको बना के वी विल शो यू। ओके, तो एम क्रॉस बी कैसे आता है, सो आई विल गो विथ रिवर्स इंजीनियरिंग, आई विल स्टार्ट विद योर आंसर, दैट इज टाउ इज इक्वल टू एम क्रॉस बी, एंड कैसे आते हैं आप नीचे देखिएगा, ये आपका आंसर आना चाहिए। अगर ए क्रॉस बी है तो क्या लिखते हैं, ए बी साइन थीटा, तो मैग्नीट्यूड इसका कितना बन जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ एम इंटू मैग्नीट्यूड ऑफ बी इंटू साइन ऑफ द एंगल बिटवीन देम। एम कैसे आता है बेटा, तो इसको भी सिंपल लिखता हूँ, एम बी साइन थीटा। एम कैसे बनता है आपका, एन आई ए बी साइन थीटा। अभी आपको यहाँ से निकालना है, क्या निकालना है, दो वेक्टर वो कौन से है, वो मूव करते हैं। तो अगर आपने देखा ऐसे मैंने कॉइल लिया, ये इसका एरिया है, तो ये बन जाता है इसका एरिया वेक्टर, समझ गए बेटा, ये बन जाता है कॉइल का एरिया वेक्टर। तो मेरा जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो भी अलोंग द एरिया वेक्टर होता है, तो ये जो ए है इसकी डायरेक्शन में वो आता है। तो सिंपली फॉर द टॉर्क एक्टिंग ऑन द कॉइल क्या हम लिख सकते हैं, टाउ विल बी एन आई ए बी साइन थीटा। इसी को लिखने के लिए हमने लिखा था एम बी साइन थीटा, और इसमें जो एम है वो क्या बन गया आपका एन आई ए। एम को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, वो वेक्टर क्वांटिटी, उसका डायरेक्शन कहाँ रहता है, इट इज ऑलवेज इन द डायरेक्शन ऑफ द एरिया वेक्टर। क्योंकि यहां से अगर मैंने ऐसा करंट लिया तो ये एरिया में देखूंगा तो मेरा मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ, एरिया वेक्टर भी यहाँ। पिछले वाला देखा अगर तो नीचे से देखते समय मेरे को ये ऐसे दिखेगा ऐसे, सो फॉर दैट माय मैग्नेटिक मोमेंट विल बी डाउन साइड, देन एरिया विल बी ऑल्सो इन दैट डाउन साइड सेंस। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट विच विल बी यूजफुल टू कैलकुलेट द टॉर्क एक्टिंग ऑन द मैग्नेट, सॉरी टॉर्क एक्टिंग ऑन द कॉइल। तो हमने दो रिजल्ट सीखा है अभी, पहले हमने क्या सीखा है, फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर वो कितना आया, एफ इज इक्वल टू आई इंटू एल क्रॉस बी, इसका सिंपल फॉर्मूला कैसे, ये तो डायरेक्शन वाला हो गया, सिंपल फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, बी आई एल साइन थीटा, ये बन गया आपका एक फॉर्मूला फॉर द फोर्स। और अगर आपको चाहिए टॉर्क, इफ यू वॉन्ट टॉर्क, देन टॉर्क का क्या बन गया, टाउ इज इक्वल टू एम क्रॉस बी। अगर टाउ आपका एम क्रॉस बी है तो टाउ आप कैसे लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड एम बी साइन थीटा। तो ये दो डेरिवेशन है, दो फॉर्मूली, दिस फॉर्मूले आर वेरी इंपॉर्टेंट एज वी कंसिडर द प्रॉब्लम सॉल्विंग। सो आई विल सजेस्ट यू, आई विल गो समवेयर असाइड, यू जस्ट नोट डाउन दिस बोथ फॉर्मूली फास्ट। ओके फाइन, नाउ विल गो फॉर सम प्रॉब्लम्स एंड आफ्टर सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स विल कंक्लूड द लेक्चर।
So I have given you the sheet 21 June. So open that 21 June PDF. ये पीडीएफ में भी एक दो दो तीन तीन प्रॉब्लम मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, जो ऑलरेडी सॉल्व किया है वो आपको अपने आप करना है, ऐसा कुछ नहीं। जो नया वाला है वो मैं आपको दे दूंगा। तो अभी शीट में ओपन करो, मैं भी यहाँ पे ओपन करता हूँ। 21 नहीं है बेटा, 22 होगा ना, 21 को तो संडे है, सॉरी इसका नाम आएगा 22, सॉरी। अरे यार June 22। तो यहाँ पे आई हैव गिवन यू मेनी क्वेश्चंस, नॉट ऑल वी विल सॉल्व, वन टू वी विल ट्राई टू सॉल्व। आपका है 20.5, तो अपना प्रॉब्लम नंबर 1 बन जाएगा 20.5 आपके पीडीएफ में। मैं फटाफट इसको रीड कर देता हूँ, आप अपने पीडीएफ में देख लो और बाद उसके बाद हम उसका सॉल्यूशन ले लेंगे। The problem is that in a figure shown, a semicircular wire loop is placed in uniform magnetic field B is equal to 1.0 Tesla. Semicircular coil दिया है आपको और magnetic field ऐसा दिखा है। आपकी figure में थोड़ा देख लो, magnetic field कैसा आपका going in, उसका value कितना दिया है उन्होंने 0.1 Tesla। और क्या दिया आपको बेटा, the plane of the loop is perpendicular to the magnetic field, मतलब magnetic field is going in, so plane will be along this, ये जैसे मेरा board है वैसे। इसमें I कितना दिया है उन्होंने, देखो अभी perpendicular to the magnetic field, current I is equal to 2 ampere flows from in the loop in the directions shown, I is equal to 2 ampere, और बाद में भी दूसरे केस में भी उसको 2 ampere दिखाया है ना, बराबर दो केस दिया आपको, तो दूसरी केस में भी उसको दिखाया I is equal to 2 एम्पियर, यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड ऐसे दिखा है, और ये दिया आपको 1 मीटर, ये दिया आपको 1 मीटर, ये भी दिया आपको 1 मीटर। और क्या पूछा है बेटा, फाइंड द मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फोर्स इन बोथ द केसेस ए एंड बी, द रेडियस ऑफ लूप इज 1.0 मीटर। तो इसका लूप का रेडियस कितना दिया, 1.0 मीटर, इस केस में भी आपको दिया है 1.0 मीटर। तो आपको क्या करना है, लेकिन यहाँ पे क्या आइडिया किया उन्होंने, देखो ये करंट ऐसे दिया है और यहाँ से करंट ऐसे दिया है, मतलब कंटिन्यूस करंट फ्लो कर रहा है बेटा, यहाँ से जा रहा है और यहाँ से वापस आ रहा है, यहाँ से जा रहा है यहाँ से वापस आ रहा है। लेकिन यहाँ देते हुए उन्होंने कैसे दिया है करंट आपको, ये करंट ऐसे जाते हुए दिखा है और ये भी करंट ऐसे जाते हुए दिखा है। आर गेटिंग माय पॉइंट, तो ये आपका लूप बन गया, ये भी लूप ही है लेकिन करंट कैसे जा, तो यहाँ यहाँ को आपको सेपरेटली दो फोर्स निकालना पड़ेगा। आपका फोर्स का ये कितना आपने लिया था, बी आई एल साइन थीटा। तो अभी यहाँ पे ये जो पार्ट है आपका, ये जो पार्ट, ये नो प्रॉब्लम है, इस पार्ट के लिए आपका लेंथ कितना ले लेंगे आर, तो अगर एल लिया ये यहाँ से यहाँ पे, तो यहाँ इसको मैंने ए बोल दिया, इसको मैंने बी बोल दिया, तो ए सी भी अगर मैंने लिया आर्क ए सी भी लिया मैंने, तो आर्क ए सी बी के लिए मेरा कितना बन जाएगा 2πr बन जाएगा, 2πr। तो वो क्या हो जाएगा, हर एक पॉइंट को आपको एलिमेंट जो है उसका लेंथ का डायरेक्शन वो अलग अलग मिल जाएगा, और यहाँ पे कैसे दिखेगा, यहाँ पे आपको वो स्ट्रेट दिखेगा, और यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे l कितना आएगा, यहाँ पे डायमीटर, और ab डिस्टेंस ab कितना हो जाएगा, वो बन जाएगा 2r। तो लेंथ का पोर्शन कितना लेने का, इतना लेने का, करंट कितना दिया है 2 एम्पियर दिया है, बी कितना दिया है और साइन थीटा, और साइन थीटा मतलब क्या है, यहाँ पे तो साइन 90 बन जाएगा, तो इसके लिए थीटा 90 ले लो, और इसके लिए
ये जो लेंथ एलिमेंट है इसके लिए आपको सर्कुलर का हाफ किया अगर आपने तो भी चल सकता है. सो यू मे ट्राई फॉर द सेम प्रॉब्लम, उसको ट्राई करो. इफ यू आर गेटिंग एनी डाउट यू मे आस्क मी. वैसे तो मैंने आपको दिखाने के लिए उसको करके भी दिखाया है, उसका सॉल्यूशन भी आपको दिया है, उधर डायरेक्टली दिया है. इट फॉर्म्स अ क्लोज लूप एंड द करंट कंप्लीट्स द लूप, देयरफॉर नेट फोर्स हियर इट विल बी जीरो. तो ये मैं आपको बताया था, ये क्या कर रहा है, ये कंप्लीट लूप कर रहा है. अगर लूप कर रहा है तो फोर्स नहीं आएगा, क्योंकि अगर लूप कर रहा है तो इट विल हैव इट्स ओन मैग्नेटिक फील्ड, देयर विल नॉट बी एनी फोर्स एक्टिंग ऑन दैट. लेकिन यहाँ पे जैसे ये कंप्लीट नहीं कर रहा है, आपको जैसे सॉल्यूशन में दिया है वो आप उसको करो, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो मेरे को पूछो. ओके, नॉट देयर जस्ट टू गिव यू ऑल एवरीथिंग, बिकॉज टाइम इज ऑल्सो मनी, हैव टू यूटिलाइज दैट, एंड अदर आर ऑल्सो वेटिंग. सो दिस वन दैट वॉज योर प्रॉब्लम वन. अभी दूसरा लेते हैं. सब प्रॉब्लम मैं सॉल्व करके नहीं देने वाला हूँ, सम प्रॉब्लम्स यू हैव टू सॉल्व. तो मैं इसका हिंट देता हूँ और आपकी नोटबुक मेरे को दिखना चाहिए. एट एनी टाइम ऑन द ग्रुप आई मे आस्क फॉर द पर्टिकुलर स्टूडेंट टू शो द नोटबुक स्नैप. तो आज ये मेरा लेक्चर चल रहा है तो मेरे को ये दिखना चाहिए आज के आज क्या आपने सॉल्व किया है. आपने नहीं सॉल्व किया, आपको आ रहा है, आपको नहीं आ रहा है, दिखना चाहिए. ओके, आप ले लो एग्जाम्पल 20.6. प्रॉब्लम टू 20.6 PDF. ये प्रॉब्लम बनाते हैं और हम रुकते हैं. देखता हूं. अ स्क्वायर लूप OABCO ऐसा बना है. ये आपको फिगर में दिया है, ये एक स्क्वायर है दिखने के लिए थोड़ा सा. यहाँ पे OABCO बना के करंट कैसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है. अप साइड एल कैरीज अ करंट आई. लेंथ कितना दिया है एल और करंट जा रहा है आई. इट इज प्लेस्ड एज शोन इन द फिगर. द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ द लूप. क्या आपको क्या फाइंड करना है, मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ द लूप. तो आपको ये जो डिरेक्शन दिया है ना वो भी ठीक से देख के लो. इसका डिरेक्शन क्या क्या दिया है, देखो ये दिया है एक्स, ये आपको दिया है वाई. इसको वाई बोले हैं, इसको एक्स बोले, इसको जेड बोले, समझ गए. और इसको दिया है 60 डिग्री. एकदम सिंपल है. अभी लूप है, लूप लेने के लिए हमें इसको मैं स्क्वायर बनाता, इसको अपन स्क्वायर बना के लेते. इसको मैंने ऐसे बंद कर दिया तो ये बन गया मेरा स्क्वायर. आपको दिख रहा है बेटा, ये बन गया स्क्वायर. अभी यहाँ पे मैंने एक बाजू को जा नहीं सकता मैं, जैसे मैं रेगुलरली क्लास में दिखाता हूँ आपको. तो मैं क्या करता हूँ, ये जो है ना अपना आपके सामने वो आ रहा है, इसको हम एक्स मानते हैं. क्या मानते हैं, इट विल बी एक्स. मेरे लेफ्ट में मतलब आपके राइट में ये, इसको हम वाई वाई मानते हैं, करेक्ट. ये बन गया मेरा एक्स, ये बन गया मेरा वाई. और ये जो ऊपर है इसको बोलता हूँ मैं जेड बोलता हूँ. तो क्या बन गया मेरा, ये ऐसा बन गया, ये बन गया आपकी तरफ एक्स, मेरे लेफ्ट को आपके राइट को y, और अपने ऊपर उसको z बोलता. ऐसा कंडीशन है. और इसने क्या किया है, ये जो x एक्सिस है, x एक्सिस इसके साथ कितना एंगल किया है, 60 डिग्री. देखो फिगर में देखो, x एक्सिस के साथ इसने कितना एंगल किया है, 60 डिग्री. तो बेटा मेरे को बताओ, यहां पे ये प्लेन जो हो जाएगा कैसा मिलेगा मेरे को,
अब इसको परपेंडिकुलर, मतलब मेरा मैग्नेटिक मोमेंट इसको, ये जो साइड है ओसी, ओसी को परपेंडिकुलर रहेगा ना, हरदम ऐसे जाएगा ना, ऐसे जाएगा, सॉरी अंदर जाएगा, मतलब उस साइड से जाएगा, अंदर जाएगा, यहां से बाहर आएगा एन, बिकॉज इसका अगर मैं ऐसे जा रहा हूं तो इसका ये ऐसा हो रहा है ना, मतलब एरिया वेक्टर अंदर जाएगा, एरिया वेक्टर अगर अंदर जाता है तो इसके साथ ये कितना एंगल बनाएगा, 90 डिग्री बनाएगा। तो दिखाने के लिए इसने ऑलरेडी एक्स के साथ कितना बनाया, 60 डिग्री बनाया, ये 60 बनाया और इसके साथ 90, तो मतलब ये ऐसे जाएगा, इस डिरेक्शन में जाएगा। तो व्हाट इज द एंगल मेड बाय मैग्नेटिक मोमेंट विद द प्लेन, ऑफ कोर्स 90 डिग्री परपेंडिकुलर, लेकिन एक्सिस का है तो उसका वेक्टर बनाने के लिए, इन ऑर्डर टू मेक द वेक्टर ऑफ दैट, फर्स्ट विल राइट एन आई ए इज माय मैग्नेटिक मोमेंट, एन तो एक ही लिया है तो एक लेंगे, आई कितना दिया आपको, आई दिया है क्या उन्होंने, हैव दे गिवन द वैल्यू ऑफ आई, आई का वैल्यू दिया है क्या आपको, आई का वैल्यू नहीं दिया है, खाली वैसे लिखना है, ओके कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आई का वैल्यू नहीं दिया है, एन आई एन तो बन गया, आई ऐसे लिख दें, ए को क्या करेंगे, ए को क्या करेंगे, हाँ इट विल बी एल क्रॉस एल, लेकिन मतलब ये लिखते समय एल क्रॉस एल लिखना मतलब आपकी गलती होगी, क्योंकि यहाँ पे कौन सा भी दो वेक्टर ले लो, कौन सा भी दो वेक्टर ले लो, अपना क्या है एरिया निकलते समय लेंथ एंड ब्रेड्थ, तो अगर मैंने स्क्वायर लिया है तो मैं क्या करता हूँ, ये एक वेक्टर लेता हूँ और ये एक वेक्टर लेता हूँ, और इसको मैं अगर L बोला और इसको B बोला तो मैं क्या जाता हूँ, L क्रॉस B, तो अगर L क्रॉस B निकाला तो मेरे को क्या मिलता है, पॉइंटिंग आउट मेरा एरिया वेक्टर मिलता है। वैसे ही यहाँ पे एरिया वेक्टर कैसे बन जाएगा, आपको कौन सी डायरेक्शन में लेना है उसकी डायरेक्शन में आपको वो लेना पड़ेगा। इसको ट्राई करो, इसका भी सॉल्यूशन आपको दिया है, आपका आंसर आ रहा है नहीं आ रहा है, यू हैव टू आस्क मी अबाउट दैट और यू हैव टू शो योर आंसर अबाउट दैट। सो इसके बाद में मैंने आपको कुछ शीट दिया है, वो भी आप देख के लो, पूरा शीट होने के लिए आपको ये 20.7 भी आपको करना है, एग्जाम्पल 7 भी करना है, उसमें भी क्या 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 दिया है, देखो मैग्नेटिक फील्ड दिया है और फोर्स दिया है, मैग्नेटिक फील्ड दिया है और फोर्स दिया, वो भी आपको करना है, ओके। बाद में एग्जाम्पल 8 भी करना है, वो सब दिया है। तो द वर्क फॉर यू टुडे इज होमवर्क, तो आज का होमवर्क है टुडेज होमवर्क, वेट फॉर अ व्हाइल, सो टुडेज होमवर्क ये भी आपको सब जो दो प्रॉब्लम दिया है वो भी ट्राई करना है, अगर नहीं आ रहा है देन यू हैव टू आस्क मी। टुडेज होमवर्क क्या है, 22 जून जो मैंने अभी पीडीएफ चालू किया है, यू हैव टू सॉल्व ईच प्रॉब्लम देन कंप्लीट ऑल एमसीक्यूज, एमसीक्यू भी दिया है, सॉल्यूशन विल बी गिवन, ओके। इसका सॉल्यूशन भी एक दिन के बाद आपको मैं देता हूँ, इफ यू वांट देम देन आई विल गिव यू सॉल्यूशंस आल्सो। सो फ्रेंड्स, मोरएवर फ्रॉम द मंडे आई हैव स्टार्टेड विद दिस टॉपिक, सॉरी फ्रॉम ट्यूसडे फ्रॉम आई स्टार्टेड विद फ्रॉम ट्यूसडे आई स्टार्टेड विद दिस टॉपिक। तो यहाँ पे हमने पूरा मैग्नेटिक फील्ड का मोस्ट ऑफ द पार्ट वी हैव कंप्लीटेड, and it is expected that now we will try to solve the problems, because in our major test we have to solve the problems and we have to solve the MCQs.
सम इंटीजर टाइप्स ऑल्सो, तो वैसा देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा आपको मैं इसमें से जो एमसीक्यू दिया है यू हैव टू डू अ प्रैक्टिस फॉर देम. इफ यू आर हैविंग एनी डाउट आस्क मी ऑन माय व्हाट्सएप नंबर, आस्क फॉर द सॉल्यूशंस, आई विल गिव यू, डोंट वरी अबाउट दैट. लेकिन आप कुछ तो करो. योर क्लास स्ट्रेंथ, लुकिंग एट द स्ट्रेंथ, ईच एंड एवरी स्टूडेंट दे आर नॉट आस्किंग. Moreover, I am getting the replies of say maximum 20 students. So I am also sad beta. I am habitual for all class now, they are asking me. And right now when the lockdown has started, many of you are asking the doubts, but I am sad for the one who are not asking the doubt. The reason may be different. The reason may be you are not able to understand that and you are shy enough. Nobody is shy, they all are, you are all are familiar with me. So beta, and second reason is very important, that may be applicable, not doing straights. Agar maine padha hi nahi to mere ko kya doubt aayega. So many of you, yahan pe naam nahi leta hu kyunki naam liya to shaam ko phone aata hai, ha sir sir I have completed that, I know that. So naam lene ki nobat nahi aaye, आपको मालूम है किसको बोल रहा हूँ. सो एवरीबडी ट्राई टू कंप्लीट योर वर्क एज अर्ली एज पॉसिबल. एटलीस्ट नोटबुक तो कंप्लीट करो, एटलीस्ट मैं जो बोर्ड पे ऊपर दिखाता हूँ वो तो प्रॉब्लम सॉल्व करो, डेरिवेशंस का प्रैक्टिस करो. सून आई विल बी गिविंग यू सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ऑल्सो, दे आर ऑल्सो रेडी विथ मी. लेकिन एक दिन में पूरा खाना नहीं देना चाहिए. ओके, नहीं तो शायद मैं ऑलरेडी सैटरडे को दे चुका रहूँगा. मतलब एक्चुअली टुडे इज द सैटरडे, आई एम डूइंग इट फॉर मंडे, बट सो यू माइट हैव गॉट इट ऑन सैटरडे. तो ये सैटरडे वाला आपको आई होप आपने कंप्लीट किया होगा. ओके, सो आई विल नॉट वेस्ट योर मच टाइम स्पीकिंग दिस कंटेंट. आई एम थैंक्स अ लॉट फॉर लिसनिंग माई लेक्चर. टुमारो विल स्टार्ट विथ द न्यू लॉ विच इज कॉल्ड एज द एम्पियर्स सर्किटल लॉ, दैट इज लास्ट वन. उसका प्रैक्टिस किया तो अपना टॉपिक पूरा हो जाएगा. सो टुमारो विल स्टार्ट विथ नेक्स्ट, दैट इज एम्पियर सर्किट लॉ एंड साइक्लोट्रॉन. सो टुडे वी शैल स्टॉप हियर. थैंक्स अ लॉट, थैंक यू वेरी मच.